हेलो दोस्तों, बात करने वाले हैं मस्ताकाइन डीएक्स सिरप के बारे में। यह एक ड्राई कफ सिरप है जो कि सूखी खांसी में सबसे ज़्यादा प्रयोग होने वाला सिरप है। बात करें इसके बेनिफिट की, तो अगर आपको भी सूखी खांसी की संभावना है तो आप यह सिरप का उपयोग कर सकते हैं। बात करें इसकी एमआरपी की, तो जो कंपनी द्वारा गिवन प्राइस है वो है 95 रुपीज़। यह आपको आपके किसी भी नज़दीकी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं।